हेलो गाइस, मैं हूं अमित और ये है एक मिनी डर्ट बाइक। गाइस ये जो बाइक है ये एक्चुअली में एक बड़ी बाइक का छोटा मॉडल है और ये जो है एक्चुअली में चलती है पेट्रोल से। जी हां गाइस, ये जो नन्हे मुन्ने सी बाइक है, छोटी सी बाइक है, ये पेट्रोल के इंजन से चलती है। इसके अंदर एक 49 सीसी यानी 49 है पेट्रोल, लेकिन ये जो पेट्रोल है इसमें टूटी ऑयल